अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैं बना रही थी केक अपने बच्चों के लिए। मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। मैं घर में ही इनके लिए ना केक बना लेती हूँ। बहुत कम होता है कि हम लोग बेकरी से लेके आएँ। वो बर्थडे वगैरह पे तो बंदा ले आता है कि इतने काम होते हैं, मेहनत क्या करनी, चलो बंदा ले आता है। इधर मैंने 3 एग ले लिए थे, काफ़ी बड़े साइज़ के ना एग थे। तो मुझे आइडिया नहीं था ये केक बन के बैटर जो है तैयार होकर काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए ना नहीं तो मैंने 2 अंडों से ही बनाना था। और साथ 1 कप चीनी का डाला। इसको ना अच्छे से बीट कर लेना है पहले अंडों को, और फिर चीनी को भी डाल के। तो इधर मेरा बेटा मेरे साथ हेल्प करवा रहा था, कह रहा था मम्मा मुझे ना आप दें, मैं इसको बीट करता हूँ, आप मेरी वीडियो बनाएं। इसको बड़ा शौक़ है कि इस तरह हेल्प करवाना, किचन में कोई भी काम कर रही हूँ तो ये बहुत शौक़ से आके हेल्प करवाता है। साथ मैंने इसके अंदर 1 कुकिंग ऑयल का भर के कप डाला था, इतना ज़्यादा भर के नहीं, थोड़ा सा कम। वो इसके अंदर डाल दिया। उसको डालने के बाद इसको भी अच्छे से बीट कर लेना है। और इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, फोर्थ चौथाई हिस्सा जो चम्मच का होता है ना, वो वाला, इतना सा बस जाएगा इसके अंदर बेकिंग पाउडर। और इसके अंदर जाएगा वनीला एसेंस, वो भी हाफ़ चम्मच जो है ना खुशबू के लिए, ताकि जो इसकी स्मेल है अंडों की वो ख़त्म हो जाए। इसकी वैसे भी स्मेल मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, वनीला एसेंस की स्मेल बहुत ही प्यारी होती है। जब केक बनता है ना तभी इसकी खुशबू पूरे घर में ऐसे फैल जाती है कि पता नहीं क्या चीज़ किचन में बन रही है। इन सब चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से बीट कर लेना है। और 2 कप मैदे के ले लिए थे, इनको अच्छे से छान के तो जो बैटर बनाया था इसके अंदर डाल देना है। और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर बेकिंग सोडा भी डाला था, थोड़ा सा। और इससे केक इतना ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। बेकिंग पाउडर भी डालना है, चुटकी सा बेकिंग सोडा भी डालना है, इससे केक बहुत सॉफ्ट बनता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद मैंने जो मोल्ड तैयार किया था ना वो छोटा पड़ गया था और बैटर ज़्यादा हो गया था। फिर उसके बाद मैंने मोल्ड को चेंज किया और इसके अंदर थोड़ा सा कोको पाउडर वाला मिक्स करके ऐसे डाल के दोनों की लेयर्स बना के और टूथपिक की मदद से इसको मैंने डिज़ाइन कर दिया। और फिर जी कुकर 5 मिनट पहले ही मैंने जो है ना हल्की आंच पे रख दिया था और इसके अंदर स्टैंड रख के इसको गर्म कर लिया था। और जो मोल्ड था इसके अंदर रख के इसको बंद कर दिया। इसके ऊपर सीटी नहीं लगानी, वैसे ही 40 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है। जब मैं 40 मिनट के बाद आई, टाइम मैंने नोट कर लिया, देखा तो केक माशाल्लाह से बिल्कुल रेडी था। और जब मैंने प्लेट के अंदर निकाला उसके साथ चिपक गया, और चिपकने की वजह से ये ऊपर से ना थोड़ा सा ऐसे हो गया। अभी फुल ये गर्म था केक, बिल्कुल भी ठंडा नहीं हुआ, हाथ नहीं मेरा लग रहा था। तो इतना सॉफ्ट केक तैयार हुआ, बहुत ही मज़े का तैयार हुआ था। उसके बाद जी मैंने सालन बनाना था। मैंने कहा अंदर तो इतनी ज़्यादा गर्मी है, केक ही बनाते हुए मुझे इतनी ज़्यादा गर्मी लगने लगी। मैंने कहा आज ना सेहन में ना उधर बैठ के सालन बनाती हूँ। आलू गोभी और चिकन डाल के मैंने इसके अंदर सालन बनाना था। तो बाहर चूल्हे पे हम लोग रोटियां बनाते हैं ना, तो मैंने कहा चलो रोटियां तो बनानी है, साथ सालन भी आज उधर ही बना लेते हैं। असर की नमाज़ पढ़ने के बाद ना मैं बाहर आ गई। अभी काफ़ी धूप थी, अभी भी बाहर ना इस तरह ये देखिए सेल में काफ़ी ज़्यादा धूप थी। तो फ़ैन ऑन कर लिया, उधर चारपाई रखी होती है तो चूल्हे के पास फिर हम लोग फ़ैन भी चला लेते हैं, जो फर्शी पंखा होता है, इससे काफ़ी फिर इतनी गर्मी फ़ील नहीं होती, हल्की फुल्की हवा भी चल रही होती है। साथ साथ मैं सालन बना रही थी। सालन तकरीबन माशाल्लाह से बन गया था, तो रोटियां उसके बाद बना ली। और ये है जी नेक्स्ट डे, बच्चों ने ना ट्यूशन पढ़ के ये लोग आए, तो दोपहर को मैंने पूछा कि आप लोगों ने क्या खाना है बेटा। नाश्ता वगैरह करके ये चले जाते हैं थोड़ा बहुत। तो कोई कह रहा था हमने सैंडविच खाना है अंडे वाला, कोई कह रहा था शामी वाला, और कोई कह रहा था प्लेन ब्रेड जो है ना वैसे ही हमें गर्म करके दे दें हल्का सा ऑयल लगा के। जो हरम को मैंने ऐसे फिर बना दिया, शामी डाल के उसके अंदर अंडा थोड़ा सा लगा दिया, साथ मायोनीज़ केचप और थोड़ी सी चिली सॉस लगा के ना इस तरह से फिर दोनों साइड को सेक दिया मैंने तवे के ऊपर फ्राई पैन के अंदर ही। तो ये इतना मज़े का सैंडविच तैयार हो गया। उसके बाद वो ना खाना वगैरह दोपहर को ही हम लोगों ने बना लिया था, सालन। और रोटियां अब शाम के टाइम हम लोगों ने बनाई फिर बाहर। तो रोटियां बनाने के बाद ये इधर छलियां का सेशन स्टार्ट था। छलियां लेके आए हुए थे उधर से निकाल के, तो वो बच्चे काफ़ी एक्साइटेड थे। ये बहुत शौक़ से सारे खाते हैं, हम लोग खुद बहुत शौक़ से खाते हैं। पहले उधर रोटियां बना ली, उसके बाद मैंने कहा चलो लाओ छलियां आप लोगों को भुन के देती हूँ। तो उधर चारपाई पे बैठ के पंखा लगा था, इतना फ़ील नहीं हुआ गर्मी। गर्मी तो थी, पसीना भी आ रहा था। फिर बच्चों को सबको भून के दी, खुद भी हम लोगों ने खाई, तो बड़ी मज़े की थी। तो वो छोटी छोटी, तो वो उनके दाने इतने मीठे थे ना, तो बहुत ही मज़े के थे। हम लोगों ने फिर वो खाई, उसके बाद खाना वगैरह खाया, बच्चों को खिलाया रात का खाना।
तो फिर इनको रूम में ले गई मैं, एसी ऑन करके ना मैंने इन सबको लटा दिया, ख़ुद नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद जब देखा ये सारे टिकटका हो गया, तो हम लोगों ने ना ये कुल्फ़ियाँ अपने लिए मंगवा के रखी थी। ये बड़ी मज़े की लगती हैं, इतनी टेस्टी लगती है ना। तो हम लोगों ने फिर बच्चों से छुप के ये खानी होती है, इनको ये वाली नहीं देते